दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर। आज मैं आपको स्नेजिंग यानी बहुत ज़्यादा छींकों का आना, किसी भी वजह से अगर किसी भाई को, दोस्त को या आपके किसी जानने वाले को ये मसला आ रहा है कि छींकें बहुत ज़्यादा आती हैं और खुली हवा में जाने से, बाहर जाने से, जहाँ पे नॉर्मल लोग गुज़र रहे हैं और आ जा रहे हैं, वहाँ पे अगर जाते हैं आप तो बहुत ज़्यादा छींकें आना शुरू हो जाती हैं और सेंसिटिविटी काफ़ी ज़्यादा है नाक के अंदर और सांस में आपको दिक्कत होती है बाहर जाने में और बहुत ज़्यादा एलर्जी और छींकों का सामना करना पड़ता है। तो इसमें जो होम्योपैथिक की मेडिसिन मैं आपको बताऊंगा, आप इस्तेमाल करेंगे इंशाल्लाह बहुत अच्छे रिज़ल्ट हैं और ये जो बहुत ज़्यादा छींकें आना या स्नेजिंग का जो मसला है ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा, 100% ठीक हो जाएगा। अल्लाह के हुक्म से शफा मिन जानिब अल्लाह है। आप इस्तेमाल करेंगे और देखेंगे कि ये मेडिसिन से बहुत जल्दी रिलीफ मिलेगा, बहुत जल्दी आपको फ़ायदा होगा। सबसे पहली मेडिसिन मैं आपको बता रहा हूँ, देख लीजिए, ये सल्फ़र 200 है। ये देख लीजिए, सल्फ़र 200 पोटेंसी में लेंगे, सल्फ़र 200 पोटेंसी में। ये सिर्फ इसके 2 कतरे लेने हैं एक दफ़ा दिन में, 2 कतरे सिर्फ एक दफ़ा दिन में सल्फ़र 200 के। और फिर आपने जो ये 3 मेडिसिन मैं बता रहा हूँ, इन तीनों को मिक्स करके आप दिन में 3 दफ़ा इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले मेडिसिन जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, देख लीजिए, ये सबाडीला है। सबाडीला मेडिसिन है, ये 30 पोटेंसी में। ये देख लीजिए, सबाडीला 30 पोटेंसी में। और इसके साथ दूसरी मेडिसिन है यूफ्रेशिया ऑफिस एनालिसिस, ये भी 30 पोटेंसी में। यूफ्रेशिया ऑफिस एनालिसिस, ये देख लीजिए। तीसरी मेडिसिन एलियम सीपा है, ये भी 30 पोटेंसी में है। एलियम सीपा देख लीजिए। एलियम सीपा 30 पोटेंसी में, यूफ्रेशिया 30 पोटेंसी में और सबाडीला 30 पोटेंसी में। ये तीनों मेडिसिन आप लेके किसी खाली शीशी में आपस में मिला लेंगे और फिर आपने इतना करना है कि 10 कतरे सुबह, 10 कतरे दोपहर को और 10 कतरे रात को 2 से 3 बूंद पानी में मिला के इस्तेमाल करने। इंशाल्लाह जब आप इस्तेमाल करेंगे 4-5 दिन के अंदर अंदर आपको महसूस हो जाएगा कि जो छींकें आना है, बहुत ज़्यादा एलर्जी है और स्नेजिंग का मसला है, ये काफ़ी हद तक बेहतर हो गया है। और आप इसको मुसलसल इस्तेमाल करते रहेंगे जब तक ये आपका मसला 100% ठीक ना हो जाए। 10 से 15 दिनों में, 1 महीने में इंशाल्लाह ये मसला आपका 100% हल हो जाएगा। और इसके साथ आप एक ख्याल ये भी कीजिए कि जब आप बाहर जाते हैं, जिस माहौल में आपको ज़्यादा छींकें आती हैं, वहाँ पे आपने नाक को ढाँप के जाएं या मास्क वगैरह पहन लें, ज़्यादा बेहतर है। और अगर आप किसी महफिल में बैठे हैं, किसी खुशबू से या फिर किसी स्मेल से, खानों की स्मेल से, तेज़ स्मेल जो होती है, या परफ्यूम की, इत्र की खुशबू से आपको बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं, तो आप वहाँ पे ज़्यादा देर ना बैठें या आप थोड़ा साइड पे हो जाएं जहाँ पे ऐसी स्मेल ना आ रही हो। और ये मेडिसिन जब इस्तेमाल करेंगे इंशाल्लाह आपको 3-4 दिन के अंदर अंदर रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा और 10 से 15 दिनों में, 20 दिनों में इंशाल्लाह आपका मसला हल हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको आज का प्रोग्राम अच्छा लगा होगा। बहुत सारी दुआओं के साथ मैं होम्यो डॉक्टर ज़हीर आपसे इजाज़त चाहूँगा। अस्सलाम वालेकुम।